हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। और आप सब कैसे हो? मैं बहुत अच्छी हूँ और बहुत दिनों बाद मैं फिर से एक हेयर कट टेक के आप लोग के सामने आ गई हूँ। और आज मैं पूरा हेयर कट ट्रिमर से करने वाली हूँ और शायद से 1 से 2 बार मैं सीज़र यूज़ करूँगी। और एक बार मेरे चैनल में रिक्वेस्ट आ रही थी कि मैम प्लीज़ आप ओरिजिनल साउंड में हेयर कट करके दिखाइए, तो मैंने सोचा चलो आज मैं जो ट्रिमर और सीज़र यूज़ कर रही हूँ इसका पूरा जो साउंड है मैं ओरिजिनल रखने वाली हूँ। और घर पे कर रही हूँ तो आप लोग देख सकते हो क्लिप वगैरह जो है वो मैं घर का यूज़ कर रही हूँ। तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को पूरा देखें, मैं आप लोग के लिए पूरा ओरिजिनल साउंड में ये वीडियो बनाई हूँ। एक बात चलो। तो यहाँ पर हमारा पहला सेक्शन हो गया है और प्लीज़ आप लोग ज़रूर बताइएगा कि आप लोग को ये वीडियो कैसा लगा और कमेंट भी ज़रूर कीजिएगा। और यहाँ पर मैं थोड़ा सा सीज़र यूज़ कर रही हूँ कि कहीं थोड़ा ऊंचा नीचा रहेगा तो वो कट करके निकाल दूँगी। मैं बताने भूल गई थी, यहाँ पर मैं 5 सेक्शन ली हूँ और हर एक सेक्शन से थोड़ा थोड़ा बालों को लेके कट कर रही हूँ, जैसे कि आप देख रहे हो। और ट्रिमर चला के ही ज़्यादातर मैं पूरा हेयर कट को कंप्लीट करूँगी। দেখাচ্ছিস কাটছি যে দেখাচ্ছিস ये है तो बहुत ज्यादा करली ऐसे करली है वैसे। और एक बात, जब आप ट्रिमर चलाओगे तो स्किन में ज़्यादा प्रेशर ना दे, बस उतना ही प्रेशर दे जितना आपका हेयर कट हो जाए, ठीक है। हाँ ना কিছু বলছে না। 3 आवाज এলো না और पास लगाओ वीडियो बाजছে ঠিক আছে। फिर ओके বলে দিবে, যেমন স্টার্ট হচ্ছে না রেডি? দেখাচ্ছে? এবার পারফেক্ট আছে। क्योंकि अगर आप ज़्यादा प्रेशर स्किन में दोगे तो हो सकता है जो बच्चे हैं उनको थोड़ा दर्द हो, इसीलिए ध्यान रखिएगा, ठीक है। और जैसे कि आप देख रहे हो ना, मैं जो 5 सेक्शन लगाई हूँ क्लिप, उसी में से भी थोड़ा थोड़ा सेक्शन निकाल के कर रही हूँ। और थोड़ा बहुत जहाँ पर लग रहा है कि ऊपर नीचे बाल है तो वहाँ हम सीज़र यूज़ करके थोड़ा सा एक लेवल कर रही हूँ। जैसे कि मैं अभी आप लोग को दिखा रही हूँ, ये देख रहे हैं ना, ये सबसे पीछे वाला सेक्शन है जो मैं ये क्लिप लगाई हूँ, इसी में से थोड़ा थोड़ा निकाल के कर रही हूँ। और ईयर टू ईयर जो है उसमें भी क्लिप लगाई हूँ। तो हम लोग का पीछे के सेक्शन जब पूरा हो जाएगा फिर हम लोग ईयर टू ईयर सेक्शन निकाल के कंप्लीट करेंगे। तो आप लोग देखिए यहाँ पर, जैसे मैं जो थोड़ा थोड़ा सेक्शन निकाल के फिर जो बाकी के सेक्शन है मैं क्लिप करके सेफ्टी करके रख दे रही हूँ ऊपर, और नीचे के सेक्शन को ट्रिमर से ट्रिम करके कट करते ही चले जा रही हूँ। দেখাচ্ছে पूरा बाल के जूं तक जाऊंगा कम कर पे।
खुला क्यों आ रहा है बीच बीच में? हाँ जी, चलो सब पता हेलो। सब अच्छा। ये भी ज़्यादा इजी है, सब अच्छा। जब भी बोल दूँ मैं। और ये है पीछे का सेक्शन का लास्ट सेक्शन, ठीक है। और ये लेके फिर मैं अच्छे से कोम कर रही हूँ। कोम करके फिर ट्रिमर से ट्रिम करते हुए मैं पूरे हेयर कट को कंप्लीट करूँगी। और ट्रिमर चलाते वक्त ध्यान रखिएगा कि एक लेवल होना चाहिए। तो आज अरे खुला आ रहा अब ऐड टू हेयर सेक्शन लेंगे और पीछे वाले बालों से मिलाते हुए ट्रिमर चलाएंगे और एक लेवल ट्रिमर चला के कट करेंगे। तो कठिन है। और फिर से एक सेक्शन लेंगे और जो पहले का जो सेक्शन है उसी से मिलाते हुए हम लोग ट्रिमर चलाएंगे और एक बराबर ट्रिमर चलाएंगे ताकि हमारे हेयर ऊपर नीचे ना हो। थोड़ी नाता, थोड़ी शैतानी, थोड़ी नानी, थोड़ी शैतानी, छोटा छोटा मछली कहे थोड़ी। तो जैसे कि आप लोग ने देखा, मैं पूरा हेयर कट को ट्रिमर के हेल्प से किया है और पूरा वीडियो है जो मैंने ओरिजिनल साउंड में रखा है। तो प्लीज़ आप लोग मेरे वीडियो को देखें और कमेंट ज़रूर करें कि आप लोग को ये वीडियो कैसा लगा, ये हेयर कट कैसा लगा। जो लोग भी मेरे चैनल पे नए आए हो, मैं उनको रिक्वेस्ट करना चाहूँगी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोग को मिलता रहे। तो चलिए फिर से ऐसे ही नए नए वीडियो के साथ मैं आप लोग के सामने आती रहूँगी। तब तक के लिए टाटा, बाय बाय, टेक केयर, सी यू। और आप लोग भी अच्छे से एंजॉय कीजिए क्योंकि अभी नया साल आ रहा है और मैं भी बहुत सारा एंजॉय करूँगी। तो चलिए बाय बाय, टेक केयर, सी यू।